क्या तुमने कभी सोचा कि ये जो हिचकी है हमें क्यों लगती है? और भाई मुझे हिचकी लग जाए तो 2 गिलास पानी के पीने पड़ते हैं फिर जाकर ठीक होती है। तो देखो हिचकी इस वक्त आती है जब हमारे सीने के नीचे मौजूद एक अजला जिसे डायाफ्राम कहते हैं, ये चीज अचानक सिकुड़ जाती है और इसी लम्हे आवाज की नाली बंद हो जाती है, जिससे हिचकी की आवाजें आना शुरू हो जाती हैं और ऐसी गजब की आवाजें होती है ना। और ये हिचकी अक्सर तेजी से खाना खाने की वजह से लगती है और अगर ये ज्यादा देर तक रहे तो डॉक्टर से राब्ता करें क्योंकि ये आपकी जान भी ले सकती है। खैर लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलना।